अच्छा जी, तो ये है डे 3 ट्रिप का। टाइम हो गया है 8:42 और कल रात हम लोगों ने स्टे किया है करीमाबाद ईगल नेस्ट में। और आज हम लोग अभी नीचे आए हैं करीमाबाद से, तो अब हम लोग जा रहे हैं आगे अताबाद लेक पे। ये रास्ता है ऊपर। Been a little too nice for y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars. I'm flipping the. On record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. अताबाद लेके बहुत करीब पहुंच गया हूँ मैं, तकरीबन पहुंच गया हूँ। अताबाद का साइन बोर्ड अभी मैंने देखा पीछे। मे बी अताबाद लेक भी कहीं आसपास ही होगी। ये सामने मेरे ख्याल से टनल आने लगी अब अताबाद लेक वाली। ये टनल आ गई है। Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars. I'm flipping the. On record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record. Ain't tryna go down the stump for you. For the record, lab on me going all the way. आई डोंट नो यहाँ पे रुकना है या आगे जाना है। आगे चलते हैं। ये रही अभी लेक। Trying to link, no time to waste. For the record, for the record, for the record. अब पता नहीं वो जो मेरे पीछे आ रहे हैं लोग वो कहाँ रुकेंगे। ये जी तीसरी टनल स्टार्ट हो गई है। आगे पता नहीं है कितनी लंबी है, लेकिन जो पहले वाली टनल थी वो तो काफ़ी लंबी थी। उसके बाद Still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. और लेक जो है वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। Trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record. यहाँ से नीचे जाने का रास्ता लेक पे। बाइक को मैं नीचे लेके जाऊँगा और एक पिक्चर अच्छी सी लूँगा।
हैं? Make y'all comfortable. For the record, you ain't tryna go, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. Wait. अब हम लोग निकल रहे हैं यहाँ से अहमदाबाद लेक से आगे पासू के लिए। नजर आ रही है बासु कौन $2,000 years later. टाइम हो गया कोई 11:56 और हम लोग अभी पहुँचे हैं सोच, जो कि पाकिस्तान का आखिरी टाउन है। बस अब आगे यहाँ से जाएंगे खुंजराब की जो है चढ़ाइयाँ जो हैं वो शुरू होने लगी हैं और बाइक की जो है वो तकरीबन जान निकल चुकी है। ये ऊपर अब चढ़ाई शुरू हो गई है और ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो है वो बाइक जो है वो मिसिंग भी कर रही है, प्रॉपर मतलब रेस पकड़ नहीं रही। लेकिन कोई बात नहीं, मैं पूरा करूँगा इसको। खुंजराब नेशनल पार्क है ये सारा और बहुत खूबसूरत रास्ता है। हाँ। यहाँ पे स्नोफॉल भी अब स्टार्ट हो गई है और बॉर्डर से कोई 2.5 किलोमीटर पीछे हम, बस कुछ ही देर में पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह। वो जो सामने वाले पहाड़ हैं वो चाइना के हैं और वो सामने रहा बॉर्डर, जिसको देखने के लिए इतनी दूर से आए हैं। बाकी खुंजराब नेशनल पार्क जो है वो बहुत खूबसूरत है, वो सामने रहा बॉर्डर। This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run. यहाँ पे हमने तस्वीरें वगैरह खींची हैं, अब हम वापस निकल रहे हैं वापसी। बस अब मेरे मोबाइल की बैटरी भी ख़त्म होने वाली है, तो बाकी बातें जो हैं अब जब बैटरी होगी। 2,000 years later. अभी हमारा पेट्रोल भी ख़त्म हो गया है और जेब में पैसे भी ख़त्म हो गए हैं और
ये पैसे मंगवा रहा है बाहर से। सोस्त में हैं अभी हम, 6 बज गए हैं तकरीबन। एक के बाद एक मुश्किल आई जा रही है। पीछे पेट्रोल, पहले पैसे नहीं थे, अब पेट्रोल पंप पे गए हैं तो वहाँ पे पेट्रोल नहीं है। अजीब चीज़ है यार, समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है। दूसरे पेट्रोल पंप पे पता किया, उधर भी पेट्रोल नहीं था। ये PSO का पंप था। अब अल्लाह का नाम लेके निकल पड़े, आगे कोई पेट्रोल पंप आएगा तो डलवा लेंगे, क्योंकि बाइक जो है वो पहले ही रिजर्व पे है। देखो अब क्या बनता है आगे। Because you're acting like 2000 years later. अपडेट ये है कि हम लोग आ गए थे खुंजराब से नीचे अलियाबाद 9 बजे। तो यहाँ पे हमने खाना शाना खाया, रेस्ट किया 1.5 घंटा, और अब हम निकलने लगे गिलगित के लिए। 10:30 हो गए तकरीबन। अब यहाँ से गिलगित जाएंगे।